आदत है जॉइंट्स क्रैक करने की या अपने उंगलियों को चटकाने की, तो इससे क्या नुकसान हो सकता है ये मैं आज आपको बताऊंगी। हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर रिमी वर्मा और आज हम बात करने वाले हैं जॉइंट क्रैकिंग के बारे में। अक्सर मेरे पास जब पेशेंट आते हैं नेक पेन के, तो वो मुझे बताते हैं कि जब वो अपने नेक जॉइंट को क्रैक करते हैं, मतलब कुछ सडन मूवमेंट करते हैं नेक की, जिसकी वजह से टक टक आवाज़ें आती हैं और उनके जॉइंट फ्री हो जाते हैं, उनको रिलैक्स्ड फील होता है। तो ये क्या करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? सबसे पहले ये समझिए कि हमारे जो जॉइंट्स हैं जो मूव कर सकते हैं, वो जॉइंट्स साइनोवियल जॉइंट्स होते हैं। इन जॉइंट में दोनों हड्डी के बीच में साइनोवियल फ्लूइड रहता है। इस फ्लूइड में कुछ गैस पार्टिकल्स भी रहते हैं, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन के गैस पार्टिकल्स। अब ये साइनोवियल फ्लूइड लुब्रिकेशन देता है। जब आपकी एक हड्डी दूसरी हड्डी पे मूव करती है तो वो आराम से ग्लाइड कर पाती है साइनोवियल फ्लूइड की वजह से। अब जब आप जॉइंट क्रैकिंग करते हैं, फॉर एग्जाम्पल आप अपने फिंगर का क्रैकिंग करते हैं, उंगली को चटकाते हैं, तो आप क्या कर रहे हैं कि अपने जॉइंट को उसके नॉर्मल रेंज से पीछे लेके जाते हैं। ठीक है, उसमें क्या होता है कि जो गैस पार्टिकल साइनोवियल फ्लूइड में रहते हैं वो वहां से निकल के जॉइंट की कैविटी में आ जाते हैं और आकर बर्स्ट करते हैं। तो ये जो गैस पार्टिकल की बर्स्टिंग होती है ये आपको सुनाई देती है टक टक करके। ये गैस बबल्स वापस 20 मिनट में, लगभग 20 मिनट में वापस से बन जाते हैं। तो एज सच जब हम बात करते हैं कि इसका क्या नुकसान होता है, अगर आप बहुत फ्रीक्वेंटली ये मूवमेंट करते हैं, कोई भी जॉइंट को बार बार क्रैक करते हैं, तो उससे एज सच कोई शॉर्ट टर्म में नुकसान नहीं है। लेकिन आप सोचिए कि जब आप नॉर्मल रेंज से बार बार पीछे लेके जा रहे हैं जॉइंट को, तो जो लिगामेंट्स होती है जो एक हड्डी को दूसरी हड्डी से जोड़ कर रखती है, वो बार बार स्ट्रेच होती है। अगर आप ये स्ट्रेचिंग बार बार करवाते हैं तो एक पॉइंट पर आकर लिगामेंट अपने काम को, अपने फंक्शन को ठीक से नहीं कर पाता। लिगामेंट का काम होता है जॉइंट को स्टेबिलिटी देना, तो वो स्टेबिलिटी आपकी हैम्पर्ड हो सकती है। तो बस एक ये नुकसान है जॉइंट क्रैकिंग का। अदरवाइज आप अगर दिन में 1-2 बार अपने जॉइंट को क्रैक करते हैं तो एज सच उसका कोई नुकसान नहीं है। कभी कभी बिना अपने से, कभी कभी आप सुनते होंगे खुद से जॉइंट्स में आवाजें आती हैं। इसका मतलब होता है कि एक हड्डी दूसरी हड्डी के ऊपर रगड़ खा रही है। अगर ये विदाउट पेन है, अपने आप हो रहा है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, आप डरिए मत। लेकिन अगर आवाज के साथ साथ आपको जॉइंट में पेन होता है, स्वेलिंग दिखाई देती है, रेडनेस आता है, तो आप अपने डॉक्टर को जरूर मिलें। अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे जरूर लाइक करें, शेयर एंड सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। अपना ख्याल रखिए। टेक केयर। गुड बाय।